करूं कितना कर दूंगी तुझे पागल, चाहूंगी सनम इतना। ये मैंने क्या कर दिया? मुझे माफ कर दो अरुण, मुझे माफ कर दो। मैं उसे एक बार मिलना चाहती हूँ। ये मुमकिन नहीं है। प्लीज। लेकिन डॉक्टर्स का कहना है कि वो आपको देखकर आप से बाहर हो सकता है। वो मुझे देख नहीं पाएगा। वो कैसे? वो आप मुझ पर छोड़ दीजिए। हमारी हजारीबाग वाली कोठी खाली है, आप उसे वहां ले आइए। कोशिश करूंगा। आपने भी जिंदगी में कभी किसी से प्यार किया होगा। आपको उसकी कसम। आप और उनको ले आइए प्लीज, प्लीज।